السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। इबारत पढ़े। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من الأميين يتلو عليهم آياته المنزلة هدى للمتقين ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة المفسرة ليكونوا من المهتدين وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يصدعون بالحق المبين ولا يخافون في الله لومة لائم وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يوم يقوم الناس لرب العالمين وعلى أساتذتنا ومشائخنا النابغين الذين قضوا حياتهم في تربية الأجيال لإحياء الدين وحفظوا العلوم النبوية في صدور الطالبين خصوصا على من تحصلنا علم الحديث الرضين الشيخ محمد نعيم المفتي رئيس هذه الجامعة والشيخ أبي محمد عبد الحميد الغوري وعلى سائر أساتذتنا أجمعين أطال الله بقاءهم وفيوضهم وبركاتهم على الدارسين وجعلهم الوارثين لجنة الفردوس خالدين فلقد من الله على العبد الفقير إلى الصمد الغني محب الله ابن ولي محمد الجوزجاني لقراءة أحاديث خاتم النبيين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين على الشيوخ المبجلين الشيخ أبي محمد عبد الحميد الغوري والشيخ محمد نعيم المفتي والشيخ أبي سعيد عزيز الرحمن حفظهم الله أجمعين قالوا حدثنا الشيخ المفتي الأعظم ولي حسن التنكي قال حدثنا الشيخ حسين أحمد مدني وقرأت على الشيخ عزيز الرحمن العظيم قال حدثنا الشيخ المبجل سليم الله خان قال حدثنا الشيخ حسين أحمد المدني وهو يحدث عن الشيخ شيخ الهند محمود حسن الدوبندي قال حدثنا الشيخان رشيد أحمد الجنجوهي ومحمد قاسم النانوتوي كلاهما عن الشيخ عارف بالله الشاه عبد الغني المجددي عن الشيخ الشاه محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي عن الشيخ مسند الهندي الشيخ الشاولي الله أحمد بن عبد الرحيم المحدث الدهلوي قال حدثنا الشيخ أبو الطاهر المدني قال حدثنا الشيخ إبراهيم الكردي قال حدثنا الشيخ أحمد القشاش قال حدثنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشناوي قال حدثنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد الرملي قال حدثنا الشيخ شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال حدثنا الشيخ الحافظ أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني قال حدثنا الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي قال حدثنا الشيخ أبو العباس أحمد بن علي الحجار قال حدثنا الشيخ أبو عبد الله سراج الدين حسين بن المبارك الزبيدي قال حدثنا الشيخ عبد الأول بن عيسى بن شعيب
شعيب الهروي قال حدثنا الشيخ أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد الداودي قال حدثنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد السرخسي قال حدثنا الشيخ أبو عبد الله محمد بن يوسف الفربري قال حدثنا الشيخ الإمام الفضل والعالم الجهبز أجل هؤلاء العلماء أفضل المحدثين الإمام الهمام الحافظ الحجة فريد عصره وحيد دهره أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن بردزبة الجعفي البخاري نور الله مرقده وبرد الله مضجعه وقدس الله ثراه ونفعنا الله بعلومه آمين. قال باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أجمعين قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معاذ أخلص دينك يكفيك العمل. ونادى رجل يا رسول الله ما الإيمان؟ قال الإخلاص أو كما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برادران اسلام عزیزان محترم بہت ہی خوش قسمت مجلس ہے جس کے لیے بہجۃ الناس والا ابن ابی جمرہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی یہ کتاب ایسی ہے کہ اگر کسی بھی مشکل اور مصیبت کے وقت میں اس کو پڑھا جائے تو اس کی برکت سے اللہ وہ پریشانی اور مصیبت دور فرما دیتے ہیں. ایک اور بزرگ فرماتے ہیں کہ بخاری شریف کو اللہ نے یہ مقام امام بخاری کے تقوی کے اعتبار سے دیا اور اس کتاب کو
अगर कोई आदमी अपने साथ रखे तो बलिया तो आफात से हमेशा महफूज रहता है। अल्लाह हम सबको इस खत्म बुखारी पर तमाम बलिया तो आफात से हिफाजत फरमाए। खत्म बुखारी के वक्त में दुआ भी कबूल होती है, आखिर में इंशाअल्लाह दुआ करेंगे तो सब साथी अपने मकासद के नियत कर लें। इस बुखारी शरीफ की बरकत से अल्लाह इसकी लाज रखता है और इसकी लाज की बरकत से अल्लाह ये कबूलियत अता करता है कि दुआ कबूल होती है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये किताब जो लिखी, इस किताब के लिखने के वक्त में इमाम बुखारी ने हर हदीस से कबल गुसल किया, फिर सलातुल इस्तिखारा पढ़ी, मुराकबा किया। इस्तिखारे में बात आई तो फिर अपने किताब में उस हदीस को रखा। बज़ाहिर तो ये एक अमल है जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किया, लेकिन इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इसमें हम सबको एक सबक देना चाहते हैं, एक पैगाम देना चाहते हैं। वो सबक और पैगाम ये है कि अगर कोई भी काम आप शुरू करें, उस काम के शुरू करने से पहले रुजू इलल्लाह कर लें, अल्लाह की तरफ रुजू कर लें। जब इनाबत इलल्लाह होगी तो जाहिर बात है कि फिर वो अमल कबूल होता है। उस वक्त दुनिया के बेहतरीन मुसन्निफ़ अहादीस मौजूद थे, इमाम तिर्मिज़ी, अबू दाऊद, मुस्लिम, नसाई, इब्न माजा, बहुत सारे बड़े बड़े उलमा मौजूद थे। उनमें से किसी की किताब को वो मकाम नहीं मिला जो अल्लाह ने फ़कत इस रुजू की बरकत से इस किताब को अल्लाह ने मकाम अता फरमाया। हदीस की किताबें वो भी हैं, इसलिए उन तलबा को जो आइंदा साल या कोई भी काम करते वक्त दो रकात सलातुल हाजत पढ़कर उनको अपने उसमें रुजू इलल्लाह करना चाहिए और अल्लाह से मांगना चाहिए। अल्लाह हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सबसे पहले मैं अपने उन अजीज तलबा जो इस वक्त फारिग तहसील हो रहे हैं उनकी खिदमत में चंद गुजारिशात करूंगा। जाहिर बात है कि ये जामे बिन्नौरिया में जब तशरीफ लाए तो इनकी कोई गर्ज और कोई मकसद था। उस मकसद के खातिर यहाँ ये आए, और वो मकसद क्या था? वो मकसद कोई दुनिया का नहीं था, वो मकसद जामे बिन्नौरिया से पैसे हासिल करना नहीं था। वो मकसद ये था कि मैं जामिया बिन्नौरिया में आकर अपनी तरबियत हासिल करूं, मैं जामे बिन्नौरिया में आकर उलूम नबुवत हासिल करूं, मैं जामे बिन्नौरिया में आकर अखलाक नबुवत हासिल करूं। उसकी गर्ज ये थी। और माशाल्लाह जामिया में आपने 8 साल लगाए, उम्मीद है कि ये अगराज जो मैंने बयान किए ये आपको यहाँ हासिल हुए होंगे। हमने असातिज़े किराम ने आप हजरात की तरबियत भी की, असातिज़े किराम ने आप हजरात को इल्म कुरान, इल्म अदब, इल्म लुगत, इल्म फिका, इल्म हदीस भी दी। अब अखलाके नबुव्वत भी दिए। अब आपके अगला मरहला ये है कि आप इसको बरकरार रखें और इससे फायदा हासिल करें। इस इल्मे नबवी से फायदा हासिल करना, किस तरह आदमी फायदा हासिल करे? उसके फायदे हासिल करने के लिए यह है कि आप सबसे पहले तो
दो रकात नफिल सलातुल हाजत पढ़कर अल्लाह से ये दुआ मांगे कि अल्लाह आपने जाहिरी इल्म तो मुझे अता कर दिया, जाहिरी एतबार से मैंने सब कुछ पढ़ लिया, अब बातनी एतबार से मेरे कल्ब को इस इल्म से मुनव्वर फरमा और इस इल्म पर अमल करने की तौफीक अता फरमा और वो अमल मेरे लिए आसान बना। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, सारे दुनिया के लोग सोए हुए हैं, बेदार फकत उलमा है, अहले इल्म बेदार है, सारे अहले इल्म जिंदा है अहले इल्म, लेकिन उनमें जो जिंदा अफराद हैं वो साहिब अमल हैं, और साहिब अमल ये भी काबिले बात चीज है, लेकिन इसको मजीद अमल को मजबूत बनाना वो इखलास है। इसलिए फरमाया अन्नास कुल्लुहुम हलका इल्लल आलिमून वल आलिमून कुल्लुहुम हलका इल्लल आमिलून والعاملون كلهم حلقا الا المخلصون والمخلصون على خطر عظيم। जिस इल्म पर अमल किया उस अमल में इखलास पैदा किया, उस इखलास वो खतरे पर है, उसमें भी नुकसान खतरा है, कहीं तकब्बुर ना आ जाए, कहीं रिया ना आ जाए, कहीं दिखलावा ना आ जाए, कहीं दिल में उजुब पैदा ना हो, ये तमाम वो चीजें हैं जो आदमी को इल्म हासिल करने के बाद पैदा होती हैं। अल्लाह हम सबको इन चीजों से बचाए। चूंकि इमाम गजाली आगे फरमाते हैं अल अमलु बिला नियतिन अनाउन, अमल नियत के बगैर एक थकाने वाली चीज है, सवाय इसके कुछ नहीं कि आपने एक काम कर लिया और नीयत कुछ नहीं की, और नीयत बगैर इखलास के रिया है, व नीयत बगैर इखलास रिया हूं। अगर नीयत में इखलास नहीं है तो फिर ये महज दिखलावा है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत माज को कहा या माज अखलिस दीनक, अपने दीन को खालिस कर ले, छोटा सा अमल करेंगे अगर नीयत में इखलास है तो ये अमल बड़ा मजबूत और बहुत ही भारी हो जाएगा। एक सहाबी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं कि अल्लाह के रसूल ईमान क्या चीज है, फरमाया अल इखलास। ईमान में भी अगर इखलास नहीं है वो ईमान ईमान, इसलिए सच्ची नीयत इखलास ये वजन पैदा करना है। उलूम दीनिया आपने हासिल कर लिए, लेकिन इस उलूम दीनिया के बाद आपको तफक्कुह भी हासिल करना है। मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, अल्लाह तबारक व तआला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुबाने मुबारक से फरमा रहे हैं कि जो जिसके साथ अल्लाह खैर का इरादा करते हैं उसको दीन में समझ आता करते हैं। ये तफक्कुफ़िद्दीन क्या चीज है, इस तफक्कुफ़िद्दीन को समझने की कोशिश करें। इसके लिए भी तफक्कुफ़िद्दीन उस चीज को कहते हैं कि इस वक्त दीन आपसे क्या मुतालबा कर रहा है, इस वक्त दीन आपसे क्या तलब कर रहा है, उस मौके के मुनासिबत से आप जो अमल करेंगे उस इल्म के मुताबिक ये तफक्कुफ़िद्दीन है। उसकी मिसाल मैं आपको दूं, हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के दौर में हिंदुस्तान के अंदर इर्तिदाद का दौर शुरू हुआ, काफी मुसलमान मुर्तद होने लगे। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक गांव में जाकर तबलीग की और लोगों को जमा किया कि भाई हमने सुना है
कि आप लोग मुर्तद हो गए हैं। तो कहले नहीं नहीं हम तो मुर्तद नहीं हुए। तो कहने लगा कि फिर ये लोगों के कहले हम तो ताजिए उठाते हैं। तो हजरत तानवी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा ठीक है फिर ये उठाते रहो। हजरत तानवी रहमतुल्लाह अलैह ने यहां तफक्कु फिद्दीन इख्तियार किया। यहां अगर थोड़ी सी समझ से काम न लेते और उन पर फौरन फतवा जड़ देते कि मियां तुम भी बिदअती हो, तुम भी गोया के काफिराना रस्में कर रहे हो, ताजी उठाना कौन सी अच्छी बात है। लेकिन हजरत ने उनको हिम्मत दी कि नहीं नहीं आप अच्छा काम कर रहे हैं। इसलिए कि उस वक्त इस्लामी शायर पहचान हिंदुस्तान में ताजिया। इसलिए हजरत ने कहा बाद में इनकी इस्लाह मुमकिन है, इस वक्त अगर इस्लाह की तो ये टूट जाएंगे, ये टूट जाएंगे। हजरत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह फकीहुन नफ्स थे। एक आदमी आया, नशई आदमी, अफीम इस्तेमाल करता था। हजरत के पास आकर कहने लगा कि मैं आपका मुरीद होना चाहता हूँ। हजरत ने कहा कि मुरीद हो जाओ। वो मुरीद हो गया। हजरत ने फरमाया कि भाई ये काम नहीं करने, झूठ नहीं बोलना, जिना नहीं करनी, चोरी नहीं करनी, बोहतान नहीं लगाना, किसी पर इल्जाम तराशी मत करना, किसी को हकीर मत समझना। ये सारी चीजों से तौबा करा ली। उसके बाद वो मुरीद कहने लगा कि हजरत एक बात तो आप छोड़ ही गए, जिसका मैं आदि हूं उससे तो मुझे आपने तौबा ही नहीं करवाई। हजरत ने पूछा वो क्या चीज है। कहले वो अफ्यून इस्तेमाल करता हूं मैं। तो हजरत ने फरमाया थोड़ी इस्तेमाल किया करो, ज्यादा नहीं। अब इससे ये मकसद नहीं है कि अफ्यून इस्तेमाल करना उसके लिए जायज हो गया, लेकिन वो तफक्कु फिद्दीन, वो समझते थे कि अगर इसको फिलफौर अफ्यून से रोका तो मुमकिन है कि इसकी जान खतरे में पड़ जाए। वो जब घर चला गया, घर जाने के बाद उसने सोचा कि मेरे हजरत ने मुझे बैत कर लिया, काफी गुनाहों से तौबा कराई, अफ्यून के लिए कहा कि थोड़ी सी इस्तेमाल करना, मैं बिल्कुल ही छोड़ देता हूँ। उसने अफ्यून छोड़ी, ऐसा बीमार हुआ कि आज गया कल गया, आज मरा कल मरा, हकीमों से इलाज कराकर थक गया, लेकिन कोई फायदा नहीं। कुछ दिनों के बाद तबीयत ने संभाल शुरू किया। जब तबीयत संभली, हजरत के पास गए पीर साहब से दुआएं लेने के लिए, तो हजरत से कहा कि हजरत आपने पहचाना नहीं मुझे। हजरत ने कहा कि भाई नहीं पहचाना। कहले अजीब, कैसा पीर है तू, मुझे अभी नहीं पहचान रहा तो आखिरत में मुझे कैसे पहचानेगा तू कि मैं तेरा मुरीद हूं। बाद में फरमाया बस ये मेरी गलती है, बहरहाल आप बताएं क्या। कलंग में वो अफ्यून वाला मुरीद। हजरत ने कहा कि माशाल्लाह आप बहुत कमजोर हो गए। कहले हजरत मैंने अफ्यून छोड़ दी, और जिस दिन से मैंने छोड़ी उसी दिन से मैंने पैसे जमा करना शुरू किए कि जितने की मैं अफ्यून खरीदता था वो मैं जमा करके लाया हूँ, ये आपको हदिया देना चाहता हूँ। हजरत ने वो बखुशी हदिया ले लिया। ये नहीं कहा कि मियाँ ये हराम काम की चीज वो अमल है, आप मुझे ये कैसे दे रहे हैं। ये तफक्कु फिद्दीन है, ये वो तफक्कु फिद्दीन है जो हालात के एतबार से आपने लोगों के मसाइल को हल करना है। हजरत मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह बीमार थे आखिरी वक्त में। राबते आलम इस्लामी का डॉक्टर दुआलबी तबा पुरसी के लिए इस्लामाबाद के अस्पताल में पहुंचे। कहने लगा कि बस तमन्ना थी कि आपसे मुलाकात भी हो जाए और आपसे जो है तबा पुरसी भी हो जाए। उस दौरान अल्लामा दवालबी ने कहा कि राबते आलम इस्लामिया में एक मसला आया है कि रजम की सजा अगर गोली कर दी जाए तो जो दुनिया वालों का एतराज है वो भी खत्म हो जाएगा और हम भी अपने काम में मतलब के पूरे हो जाएंगे, हमारा काम भी पूरा हो जाएगा। शादीशुदा आदमी जब जिना करे और उस पर जिना साबित हो जाए चार गवाहों के साथ तो शरई हद ये है उस पर रजम जारी जाए, उसको हद रजम होगी, गड़ा खोद कर उसको खड़ा किया जाएगा और पूरे लोग उसको सब लोग जमा होकर पत्थर मारेंगे। तो कहने लगा कि वो पत्थर मारना और गोली मारना एक ही चीज है, पत्थर मारने से भी मकसूद उसको मारना हलाक करना है,
गोली से एकदम हलाक हो जाएगा और दुनिया वालों का एतराज भी खत्म हो जाएगा कि अजियत देखकर आप उसको मार रहे हैं। अल्लाह जदाए खैर दे मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह को। उन्होंने कहा कि दवालीवी साहब, आपको मालूम है कि रजम मारने के लिए नहीं है, ये रजम इस आदमी की जिंदगी बचाने के लिए है। बात समझ में नहीं आई, रजम मारने के लिए नहीं है, रजम जिंदगी बचाने के लिए है। क्या आपको शरई मसला मालूम नहीं है? जब काजी रजम के लिए मजमा को जमा करेगा, उन चार गवाहों को भी लाएगा जिनकी वजह से ये रजम साबित हुआ है, और सबसे पहले काजी उनको हुक्म देगा कि इनको पत्थर मारो। मुमकिन है कि उस वक्त रजम की इस कैफियत को देखकर कोई एक गवाह इनकारी हो जाए कि जी मैं इस गवाही से इनकारी हूँ, काजी उसी वक्त उस आदमी को आजाद करेगा और लोगों को मना करेगा कि रजम करने की जरूरत नहीं है। अगर वो इकरार से उसको रजम किया जा रहा है, गवाहों के जरिए नहीं है, मुमकिन है जब उसको पत्थर लगे तो इकरार से इनकार कर दे, कह दे कि जी नहीं मैंने तो जिना नहीं की, तो अब काजी फैसला देगा कि इसको वापस जिंदा ले आओ, इसको रजम करने की जरूरत नहीं है। चूंकि अल हुदूद तंदरी गुली शुभा, शुभा पैदा हो गया, इसलिए हद जारी नहीं हो सकती। तो हद रजम एक आदमी को बचाने के लिए है, न मारने के लिए। आप उसको गोली मारेंगे, वो आदमी बचेगा? कतई नहीं बचेगा। इसलिए गोली मारना ये बिल्कुल शरई रजम नहीं है। शरई रजम यही है जो हम बता रहे हैं, और अगर दुनिया उसके खिलाफ कुछ कहती है उससे हमें कोई सरोकार नहीं। अल्लामा दवाले भी उठे, हजरत को मुआनका किया, बोसा दिया, अल्लाह जदाए खैर अता फरमाए, आपने मेरा बहुत बड़ा मसला हल कर दिया। ये तफक्कुह फिद्दीन, अल्लाह हम सबको इस इल्म के साथ तफक्कुह फिद्दीन नसीब फरमाए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब की इब्तिदा बदउल वही से की। सबसे पहली आयत इन्ना औहैना इलैका कमा औहैना इला नूहिन मिन नबियीन मिन बादही शुरू की। इससे कबल मैं शुरू करूं कि मैं हजरत अब्दुल्लाह सुलमी रहमतुल्लाह अलैह की वो वसीयत और नसीहत इन तलबा को करता हूँ। तीन चीज़ों का उन्होंने अपने तलबा को नसीहत की। एक तो ये है कि खशियत इलाही पूरी जिंदगी अपने अंदर कायम रखना, अल्लाह का खौफ और डर, चूंकि ये उलमा की शान है। अल्लामा शाबी फरमाते हैं आलिम की शान खशियत है, कुरान भी इसकी गवाही दे रहा है। और दूसरी बात तकवा इख्तियार करना, दूसरी नसीहत तकवा इख्तियार करना, और तीसरी नसीहत कि जो कुछ आपने इल्म पढ़ा है इस पर पूरी जिंदगी अमल करना। ये तीन नसीहतें अगर पल्ले बांध ली, अब्दुल्ला सुलमी फरमाते हैं कि मैं समझता हूं कि जिंदगी में ये बहुत बड़ा आदमी है जिसने इन तीन चीजों पर अमल कर लिया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब की इब्तिदा इल्मे वही से की। इल्मे वही वो इल्म है कि दुनिया इधर से उधर तो हो सकती है, लेकिन इल्मे वही की बतलाई हुई बात गलत नहीं हो सकती। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफार पर जब कुरान पेश किया, कहने लगे कि लन्नुमिन लिरुकिये का, हम आपके इन रुकियों और मंत्र शंतर से मुतासिर होने वाले नहीं है, यहाँ तक कि आप हमारे लिए कोई किताब लिखी हुई लाएं। कुरान पाक अल्लाह ने नाजिल फरमाया इन्ना औहैना इलैका, किसी भी नबी के लिए कसवटी ये नहीं है कि कुफार के कहने के मुताबिक वो किताब लाकर एकदम पेश कर दी जाए, बल्कि वही का सिलसिला आहिस्ते आहिस्ते होता है। इन्ना औहैना इलैका, ऐ मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी तरफ हम इसी तरह वही करते हैं जिस तरह के हजरत नूह अलैहि सलाम की तरफ की और उसके बाद के अंबिया की तरफ की। हजरत आदम अलैहि सलाम का जिक्र नहीं किया चूंकि वो खाली नबी थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम से रिसालत का
सिलसिला शुरू हुआ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि रसूल हैं इसलिए रिसालत का मामला हजरत नूह अलैहि सलाम से शुरू हुआ। उसके बाद इमाम बुखारी ने सबसे पहली रिवायत इन्नमल अमालु बिन्नियात बयान फरमाई। इन्नमल अमालु बिन्नियात वाली रिवायत लाकर इमाम बुखारी ने इस किताब की गर्ज़ गायत बतला दी कि इस किताब में मैं तहारत के मसाइल लाऊंगा, इस किताब में मैं गुसल के मसाइल लाऊंगा, इस किताब में जकात के मसले लाऊंगा, इस किताब में नमाज के मसले लाऊंगा, इस किताब में रोजे के मसले लाऊंगा, इस किताब में हज के मसाइल बयान करूंगा। कहने लगा कि ये सारा आमाल है, आमाल इन्नमल आमाल बिन्नियात, यानी दोनों जिल्दों के अंदर जिसमें इमाम बुखारी ने तकरीबन 9000 के करीब अहादीस और मरफुआत अहादीस मरफुआ मुकर्ररा गैर मुकर्ररा बयान किए, 9000 के करीब बयान किए। आसार सहाबा 1608 के करीब बयान किए। ये तमाम के तमाम इस किताब से अमाल साबित हो रहे हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह जिंदगी गुजारते थे और किस तरह आमाल करते थे, किस तरह नियत करते थे। इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमल में वजन नियत से होता है। नियत में अगर ताकत और कुव्वत है तो आपके अमल चाहे छोटा क्यों ना हो। फरमाया अखलिस दीनक या माज, अपने दीन को इखलास के साथ कर ले। यकफी कल अमल कलील, ये छोटा अमल भी बहुत भारी होगा। हजरत नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने उसकी एक मिसाल बयान फरमाई। हजरत नानोतवी फरमाते हैं कि बाज दफा उलमाए उम्मत उम्मत मुहम्मदिया के अफराद बज़ाहिर आमाल के एतबार से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ जाए। बात बड़ी ऊंची है और न समझ में आने वाली बात कि उम्मती नबी से अमल में कैसे बढ़ेगा, लेकिन उसका जुमला फरमाया बज़ाहिर। फरमाया कि अल्लामा यूसुफ फिरबरी की उम्र 90 साल थी, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 82 साल थी, हजरत सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 82 साल थी, हजरत सलीमुल्लाह खान साहब की उम्र 100 के करीब थी। 20 साल आप इनके बचपने के निकाल दें, 100 साल की उम्र वाले के 20 साल आप बचपने के निकाल दिए, कितने साल नमाजें पढ़ी, कितने साल अमाल किए, 80 साल तकरीबन अमल किए। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बासते नबुव्वत से लेकर अगर तस्लीम कर लिया जाए कि उस वक्त से नमाजें पढ़ना शुरू की, 23 साल की जिंदगी बासते नबुव्वत की जिंदगी है जिसमें सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमाल किए, तो नबी के अमल 23 साल के, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 23 साल आमाल, उम्मती के आमाल 80 साल 70 साल 60 साल के, बज़ाहिर आमाल ज्यादा हैं, लेकिन ये हम उलमाए देवबंद का अकीदा है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कियामत तक आने वाले तमाम अफराद पूरी जिंदगी नमाज पढ़ते रहें, कोई काम ना करें, अल्लाह का सजदा करते रहे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सजदे का मुकाबला नहीं कर सकते, क्योंकि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सजदे की जो नीयत है, जो कुव्वत है उस नीयत में, वो मेरी और आपकी नीयत में नहीं है। मुमकिन है कि कुछ आमाल हमारे रिया में हों, कुछ आमाल हमारे जाहिर के एतबार से हों, खौफ खुदा की वजह से ना हो, हमारे आमाल में
बहुत कुछ हो सकता है। सहाबे किराम की जमात ने कहा, एक ने कहा मैं मुस्तकिल रोजे रखूंगा, एक ने कहा कि मैं मुस्तकिल नमाजें पढ़ूंगा, एक ने कहा कि मैं शादी नहीं करूंगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला, तीनों को बुलाया, गुस्सा फरमाया, फरमाया क्या मेरे अंदर तुमने सुन्नत नहीं देखी? मैं शादी भी करता हूँ, मैं नमाज भी पढ़ता हूँ, मैं रोजे भी रखता हूँ, मैं सोता भी हूँ, मैं इफ्तार भी करता हूँ। आना आलमुकुम बिल्लाहि व अतकाकुम, मेरा इल्म जो अल्लाह के साथ है, मेरा ताल्लुक जो अल्लाह के साथ है, मेरी नीयत जो अल्लाह के साथ है, वो तुम्हारी नीयत नहीं हो सकती चाहे पूरी जिंदगी तुम अपना ये आमाल करते रहो। फरमाया इन्नमल आमाल बिन्नियात, आमाल में कुव्वत नीयत से पैदा होगी। सबसे पहली हदीस इमाम बुखारी ने, इख्तिसार के साथ में बात को लेकर चल रहा हूँ, इमाम बुखारी ने सबसे पहले आमाल की किताब बयान, आमाल की हदीस बयान की, आखिरी हदीस भी आमाल की बयान फरमाई। आखिरी हदीस में इमाम बुखारी फरमाते हैं, باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامه, قران پاک کی آیت پیش کر کے عقلی دلائل والوں کو جواب دیا ہے امام بخاری نے جو یہ سوالات کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی عالم الغیب والشهادہ ہیں, ہر آدمی کے نیکیوں کو جانتے ہیں, ہر آدمی کے عمل کو جانتے ہیں, میزان عمل, عمل کی ترازو رکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ امام بخاری فرماتے ہیں عمل کی ترازو اس لیے رکھنے کی ضرورت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان, اس روایت میں میزان کا ذکر ہے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, گویا کہ قیامت کے دن اعمال کو تولنے کے لیے ترازو رکھی جائے گی, جائے کہ اللہ عالم الغیب والشہادہ ہے, اللہ بھی قرآن میں یہی فرماتا ہے ونضع الموازین القسط. اس کے بعد امام بخاری پہلی روایت اعمال کی لائے, آخری روایت بھی کہہ رہے ہیں وان اعمال بنی آدم وقولهم یوزن, بنو آدم کے اعمال تو لے جائیں گے, بنو آدم کے اعمال تو لے جائیں گے. اعتراض ہوتا ہے جنات کے کیوں نہیں تو لے جائیں گے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, عبادت کا حق جس طرح انسان پر لازم ہے اسی طرح عبادت کا حق جنات پر بھی ہے. امام بخاری نے بنی آدم کا ذکر کیا, اعمال بنی آدم یوزن, اقوال بنی آدم یوزن. اس کا جواب یہ ہے کہ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے نماز کا ذکر کیا انسانوں کو خطاب کر کے, زکات کا ذکر کیا انسانوں کو خطاب کر کے, دوسرے اعمال کا ذکر کیا انسانوں کو مخاطب کر کے. اس لیے امام بخاری نے بھی کہا کہ اصل خطاب تو بنو آدم کو ہے, جنات بھی طبعاً جیسے ان آیات میں شامل ہیں, اعمال بنی آدم جس طرح تولے جائیں گے جنات کے اعمال بھی تولے جائیں گے. کون سی وہ جماعتیں ہیں جن کے اعمال نہیں تولے جائیں گے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انبیاء بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے, شہداء بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے, طاعون کی بیماری میں مرنے والے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے, جہاد فی سبیل اللہ کے اندر سرحدوں کی حفاظت کرنے والے اگر مر جائیں وہ بھی بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے, صدیقین کی جماعت بھی بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائے گی, اور بچے جو نابالغ فوت ہو گئے ان کی جماعت بھی سیدھا جنت میں جائے گی. بالغ ہونے کے بعد ایک آدمی بالغ ہوتے کے ساتھ پاگل ہو گیا, پہلے سے پاگل تھا, بالغ ہونے کے بعد یہ پاگل بھی سیدھے جنت میں جائیں گے. سورہ تبارک الذی رات کو پڑھنے والے یہ اگر فوت ہو جائیں یہ بھی سیدھے جنت میں جائیں گے, اور آخری وقت میں قل ہو اللہ احد کلمہ شہادت زبان پر جاری ہو جائے اور وہ وفات پا جائے تو سمجھ لیجئے کہ یہ بھی سیدھے جنت میں جائیں گے. اب اتنے سارے لوگ جنت میں جائیں گے,
सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगर ये अफराद जमा किए जाए तो मेरे ख्याल में करोड़ों में होंगे, तो जन्नती तो बहुत कम है। फिर एक रिवायत आई जिसमें आता है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 70,000 अफराद मोमिनों के वो होंगे बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएंगे। कराची के 3 करोड़ आवाम है, उसमें 70,000 की तादाद क्या माना रखती है? ये भी कम है। इब्न हिब्बान की एक रिवायत में आमाले बनी आदम के मुतालिक, उस रिवायत के मुतालिक जिसमें 70,000 अफराद का जिक्र है, फरमाया वो ऐसे मुखलिस लोग होंगे, इंतहाई इखलास के दर्जे को पहुंचे हुए होंगे, उनके इखलास की बरकत से अल्लाह उनमें से हर एक को कहेंगे तू 70,000 आदमी निकाल, 70,000 आदमी की सिफारिश कर ले। अब इसका हिसाब अगर लगाएं 4,90,00,000,000 महज ये 70,000 अफराद लोगों को बख्शवा कर जन्नत में लाए ले जाएंगे। वजीह बिल नबीयीन वश्शुहदा, उलमा ने लिखा है, मुफस्सिरीन ने लिखा है, उलमा ने लिखा है, मुफस्सिरीन ने लिखा है कि वजीह बिल नबी वश्शुहदा के अंदर उलमा भी दाखिल है, हुफाज भी दाखिल हैं, जिनके मुतालिक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिफारिश करने के लिए कहा, वो तमाम अफराद भी दाखिल हैं। उम्मीद है कि उम्मत की अक्सरियत जन्नत में जाएगी और उम्मीद है बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएगी। शर्त यह है कि इखलास पैदा करें, मुखलिस बने। मुखलस अंबिया होते हैं, मुखलिस उम्मत होती है। मुखलिस उसको कहते हैं जो इखलास की तलाश में मारा मारा फिरता है, इखलास उसको मिल जाता है। मुखलस उसको कहते हैं कि इखलास उसके पीछे फिरता है, जैसे कि अल्लाह ने कुरान में फरमाया वज़कुर फिल किताब मूसा इन्नहु कान मुखलसा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े में फरमाया इन्नहु मिन इबादिनल मुखलसी। ये अंबियाए किराम की जमात मुखलसीन की जमात होती है। मैं और आप मुखलसीन की जमात बने तो इंशाअल्लाह हम भी उन 70,000 अफराद की जमात में से बनेंगे। अल्लाह हमें उनमें से बनाए। आगे फरमाया वकौलहुम, सवाल होता है आमाल तो जमा, कौल एक क्यों? लफ्ज मुफ़रद लाया इसलिए कि आज़ा इंसान के अंदर अमल करने के हाथ भी है, पैर भी है, कान भी है, आंख भी है, नाक भी है, उनके आज़ा के बहुत सारे आमाल बनेंगे। वकौलहुम कौल भी एक अमल है, लेकिन इसको मुस्तकिल तौर पर अलग बयान करने की एक हिकमत है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन यज़मनुली बैन लिहयैही व बैन रिजलैही फअज़मनु लहुल जन्नत। कौन आदमी है जो मुझे इस जुबान की गवाही जमानत दे दे, मैं उसको आज दुनिया में जन्नत की जमानत देता हूँ, मैं उसको जन्नत में दाखिल करके रहूंगा। इसलिए फरमाया ये जुबान बहुत अहम है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीबी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की हदीस है, फरमाती हैं कि ये जुबान ऐसी है कि बहुत सारे लोगों को इस जुबान की वजह से जहन्नम में ऊंधे मुंह करके फेंका जाता है। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, क्योंकि इस जुबान से झूठ बोला जाता है, इस जुबान से चुगली खाई जाती है, इस जुबान से गीबत की जाती है, इस जुबान से इल्जाम तराशी की जाती है, इस जुबान से बोहतान तराशी की जाती है, इस जुबान के बहुत सारे ऐसे अमल हैं। फरमाया लफ्जों को दांत नहीं है, लफ्जों को दांत नहीं है जो जुबान से इस्तेमाल होते हैं, लेकिन ये लफ्ज किसी को काट लें तो जिंदगी भर इनका जख्म नहीं भरना। ये लफ्ज ही एक ऐसी चीज है जो आदमी को ऐसा जख्मी करता है कि जब तक आदमी उससे माफी ना मांगे उसका जख्म नहीं भरता। इसलिए दुनिया ही के अंदर कोशिश करें कि इस जुबान को लगाम दें। अंसिक लिसानक या माज, हजरत माज रजी अल्लाह तआला अन्हु को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुबान मुबारक बाहर निकाल कर पकड़ कर यूं फरमाया अमसिक लिसान,
किसी भी बुरी चीज से बयान करने से जुबान को रोक। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह से जब सवाल होता था तो सवाल के बाद जवाब देने में सोचते थे। किसी ने पूछा, हजरत आप क्यों सोचते हैं जवाब देने में? आप सोचते हैं? कहने लगा कि मैं जवाब ऐसा तलाश करना चाहता हूँ जो इस जुबान से जवाब मिले तो ऐसा मिले कि सीधा मुझे जन्नत मिले जाए। कहीं ऐसा ना हो कि जुबान से ऐसा जवाब दे दूं कि मैं जहन्नम का हकदार हो जाऊं। अल्लाह हमारी भी हिफाजत फरमाए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये रिवायत अपने उस्ताद अहमद बिन इशकाब के तरीक से रिवायत की। इब्तदाई उस्ताद हुमैदी, आखिरी उस्ताद अहमद, हम्द का जिक्र दोनों रिवायतों की इब्तदा में और फिर आखिर में भी सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अलअजीम बयान फरमाया। इसलिए इमाम बुखारी बयान फरमाते रहे, फरमाते हैं कि अपनी जिंदगी में हमेशा हम्द करते रहो, अल्लाह की सना बयान करते रहो। अल्लाहुम्मा ला नुसी सनाअन अलैका कमा अथनैत अला नफसिक। उसके बाद इमाम बुखारी अपने शेख अहमद बिन इशकाब के तरीक से अशकाब इशकाब दोनों तरह से पढ़ सकते हैं। वो रिवायत करते हैं अपने उस्ताद मोहम्मद बिन फुजैल से, वो उमारा बिन काका से, वो अबू जुरा से, वो हजरत अबू हुरैरा से। قال قال النبي صلى الله عليه وسلم रिवायत में अल्फाज तालिब इल्म ने قال رسول الله पढ़ा, किताब में قال النبي صلى الله عليه وسلم है। कलिमतान हबीबतान इला الرحمن, दो ऐसे कलमे हैं जो महबूब तरीन हैं रहमान की तरफ। लफ्ज रहमान इस्तेमाल किया, लफ्ज अल्लाह भी इस्तेमाल कर सकते थे। रहमान में रहमत का मामला है, अल्लाह की रहमत उनके गुस्से पर गालिब होती है। इसलिए सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह अरहमुर रहीमीन है, तुम आंसू बहा कर देखो, अल्लाह एक आंसू पर आपके पूरे दरिया जितने गुनाह माफ कर देगा। फरमाया कलिमतान हबीबतान इला रहमान मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम। कुरान ये कहता है अल्लाह तुम्हें अजाब करके अल्लाह को क्या मिलेगा अगर तुम अल्लाह का शुक्र करते रहो, अल्लाह पर ईमान ले आओ, अच्छे आमाल कर लो, अल्लाह को आपको जहन्नम में डालने में कोई खुशी नहीं है, वो खुश नहीं है। फरमाया खफीफतान अलल लिसान, वो कलमे जुबान पर बहुत ही सहल। वजीफा बताया, वजीफा और वजीफे में हमेशा बहुत मुख्तसर से अल्फाज बताए जाते हैं। हमारे आमिल हजरात भी यहाँ मौजूद हैं, उनको पता है कि जब किसी को वजीफा बताते मामूली छोटा सा चुटकुला बताते हैं, सुभान अल्लाह वो भी हमदी पढ़ लिया करो हर जुम्मे के नमाज के बाद, सुभान अल्लाह वो भी हमदी एक दफा पढ़ लो, जो दुआ करोगे अल्लाह आपकी वो दुआ इस सुभान अल्लाह वो भी हमदी की 100 दफा पढ़ने से आपके वो दुआ कबूल फरमाएगा। उसके बाद फरमाया सकीलतान फिल मीज़ान, हैं तो बहुत सहूलत वाले आसान, हर जुबान बोलने वाले की जुबान पर बड़े आसान है, लेकिन मीजान अमल में वो बहुत भारी है, बहुत वजन है उनमें। क्यों ना होगा, इन्ना सनुल्की अलैका कौलन सकीला, कुरान फरमाता है ऐ नबी हमने कुरान जो आपकी तरफ भेजा ये बहुत सकील है, बहुत वजनी है, और नबी का कलाम भी वजनी है। सकीलतान फिल मीज़ान, ये नबी का कलाम है, ये भी वही है। सकीलतान फिल मीज़ान, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अलअज़ीम। ये वो जुमले हैं जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए। इमाम बुखारी ने बिल्कुल आखिर रिवायत ये रखी, क्योंकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिवायत है, मजलिस का कफारा ये है, सुभानक अल्लाहु व बिहम्दिक व अस्तगफिरुक व अतूब इलैक। अगर कोई आदमी ये जुमले पढ़ ले तो अल्लाह तबारक व तआला उसके मजलिस के तमाम गुनाह माफ फरमाते हैं। मजलिसें मुख्तलिफ किस्म की होती हैं, एक मजलिस तो वो है कि आप मगरिब से लेकर इशा तक बैठे, इसके जितने भी गुनाह हुए सब माफ हो गए। एक मजलिस वो है कि आप जब से पैदा हुए अब तक आपके तमाम गुनाह अल्लाह माफ फरमा दे। एक मजलिस हमारे तलबा की है, इब्तदा साल में किताब शुरू की थी, आज इस मजलिस में इख्तिताम हो रहा है,
इस पूरे साल के अंदर ऊंच नीच हुई होगी, हदीस का अदब न किया होगा, हदीस पढ़ने में तवज्जो न की होगी, बहुत बड़े जराइम किए होंगे। अल्लाह फरमाया सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी हदीस लाकर इमाम बुखारी कहते हैं, मैंने भी ये किताब 16 साल के बैठक में लिखी है, 16 साल मैंने मजलिसें की हैं। ए अल्लाह मुझे इस आखिरी रिवायत की बरकत से मेरी 16 साल की लग्जशों को माफ फरमा, हमारे पूरे साल की लग्जशों को माफ फरमा, हमारी पूरी जिंदगी की लग्जशों को माफ फरमा। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी एक तस्बीह रोजाना पढ़ ले, अगर उसके गुनाह समंदर के झाग के बराबर भी होंगे, अल्लाह उन सबको माफ फरमा देंगे। पढ़ेंगे भाई मेरे साथ पढ़ें, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानअल्लाहिल अजीम, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानअल्लाहिल अजीम, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, سبحان الله العظيم صدق الله العلي العظيم। الحمد كله ولك الشكر كله نستغفر الله ونتوب اليه اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله نستغفر الله ونتوب اليه اللهم لك الحمد كله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله نستغفر الله ونتوب اليه يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا ذا القوه المتين يا راحم المساكين يا ارحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم اللهم انا نسالك علما نافعا اللهم انا نسالك اللهم انا نسالك رزقا واسعا اللهم انا نسالك رزقا واسعا اللهم انا نسالك شفاء من كل داء اللهم انا نسالك تمام العافيه اللهم انا نسالك دوام العافيه اللهم انا نسالك الشكر على العافيه اللهم انا نسالك الغنى عن الناس اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہم پر اپنا فضل و کرم نصیب فرما یا اللہ ہم نے جتنے بھی گناہ کیے ہیں سرن کیے علانیتن کیے رات کے اندھیرے میں کیے دن کے اجالے میں کیے عمدن کیے خطان کیے نسیانن کیے یا اللہ ایسے بھی ہم نے گناہ کیے جن کو ہم گناہ نہیں سمجھتے تھے آپ کے ہاں وہ بہت بڑا گناہ ہے یا اللہ یہ ہماری زبان جرم ہو صغیر و جرم ہو کبیر کا مصداق ہے جسم تو بہت چھوٹا ہے یا اللہ لیکن اس کا گناہ بہت بڑا ہے یا اللہ ہمیں زبان کے گناہوں سے بھی یا اللہ حفاظت فرما اور زبان کے گناہوں کو بھی معاف فرما یا اللہ ہمارے تمام چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہم پر تو اپنا فضل و کرم نصیب فرما تمام حاضرین مجلس کی جائز حاجات کو پورا فرما جن حضرات نے دعاؤں کی درخواست کی ہے جو یہاں موجود ہیں جو یہاں موجود نہیں ہیں باہر ممالک میں ہیں ان کی بھی تمنا تھی کہ ہم دعاؤں کی درخواست کریں یا اللہ ان تمام کی جائز حاجات کو پورا فرما ان کی مشکلات کو دور فرما ان کے مصائب اور پریشانیوں کو ختم فرما یا اللہ ان کو عافیت اور خیر کا معاملہ ان کے لیے فرما ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما یا اللہ جو دعا کی درخواست کرنے والے تھے ہم تک نہیں پہنچ سکے یا اللہ ان کی بھی تمام جائز حاجات کو پورا فرما یا اللہ وقت کم ہے مانگنا بہت کچھ تھا یا اللہ تو ہمیں
हर एक की हाजत और जरूरत के मुताबिक या अल्लाह हमारी तमाम जायज हाजात को पूरा फरमा, हमें तमाम वो चीजें जो हम मांगना चाहते हैं वो हमें अता फरमा। या अल्लाह हमारे वालिदैन फौत हो गए, हमारे असातिज़ा फौत हो गए, हमारे रिश्तेदार फौत हो गए, हमारे जो अहादीस की किताबें लिखने वाले इमाम बुखारी, इमाम तिर्मिजी, मुहद्दिसीन इदाम, फुकहाए अरबा और अइम्मे अरबा और सहाबा ताबईन, जितने भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत के अफराद फौत हुए हैं, अज अव्वल ता आखिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाले तमाम उम्मत मुस्लिमा के अफराद की या अल्लाह तुम मग़फ़रत फरमा। या अल्लाह उनको अपने जवार रहमत में जगह नसीब फरमा। या अल्लाह उनके दराजात को बुलंद फरमा। या अल्लाह जिनकी मग़फ़रत हो चुकी है या अल्लाह उनके दराजात को बुलंद फरमा। या अल्लाह हमें हदीस और कुरान से ताल्लुक़ नसीब फरमा। या अल्लाह इन उलमा का या अल्लाह अदब एहतराम करने की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह इन मदारिस का अदब एहतराम करने की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह ये अंबिया के वारिस हैं, या अल्लाह इनकी तो लाज रख दे। या अल्लाह जो हमने या अल्लाह अंबिया की विरासत की जो आबा इनको पहनाई है, या अल्लाह इन तमाम साथियों को उसकी लाज रखने की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह जामे बिन नूरिया को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की नसीब फरमा। हासिदीन के हसद से, दुश्मनों के शुरूर से इसकी हिफाजत फरमा। इसमें पढ़ाने वालों की हिफाजत फरमा। इसमें पढ़ने वालों की हिफाजत फरमा। इंतजामिया के अफराद की हिफाजत फरमा। खुद्दाम की हिफाजत फरमा। या अल्लाह एक एक फर्द जो यहाँ रहने वाला है इस चार दीवारी के अंदर उनकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह शयातीन के शुरू से हिफाजत फरमा। हासिदीन के हसद से हिफाजत फरमा। या अल्लाह मुफ्ती नईम साहब को सेहत कामिल आजिल दाइमा मुस्तमिर्रा नसीब फरमा। उनका साया तादेर हम हमारे सरों पर कायम फरमा। या अल्लाह उनके उम्र में बरकत फरमा। या अल्लाह उनके रिस्क में बरकत फरमा। या अल्लाह हासिदीन के हसद से, दुश्मनों के शुरूर से उनकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, या अल्लाह उनकी उम्र में बरकत पैदा फरमा। या अल्लाह, या अल्लाह हजरत क़ारी अब्दुल हलीम रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पर करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमा। उनकी कब्र को मुनव्वर फरमा। या अल्लाह ताहत नज़र उनकी कब्र में वुसअत नसीब फरमा। ये अल्लाह ये उनका लगाया हुआ पौधा है। या अल्लाह जब तक दुनिया रहे इस इदारे को कायम और दाइम रख। या अल्लाह दीनी इदारे, दीनी अफराद, अफराद दीनी जमातें जहाँ पर भी दीन का काम कर रही हैं या इनफरादी तौर पर अफराद दीन का काम कर रहे हैं, या अल्लाह उनकी तुम मदद फरमा, उनकी नुसरत फरमा। या अल्लाह दीन का बोलबाला फरमा। या अल्लाह, या अल्लाह आलम इस्लाम में इस वक्त मुसलमान अपने आमाल की वजह से जलील उखार हो रहे हैं। या अल्लाह हमारे आमाल को, हमारे आमाल को अच्छे बना, बुरे आमाल से हिफाजत फरमा। या अल्लाह बर्मा के मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, अफगानिस्तान के मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, फिलिस्तीन, इराक, बगदाद, यमन के मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, शाम के मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है। या अल्लाह दिल बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। या अल्लाह तो इन जालिमों के हाथ को रोक दे। अगर हिदायत मुकद्दर है तो उनको हिदायत नसीब फरमा, अगर हिदायत मुकद्दर नहीं है या अल्लाह उनको हलाक व बर्बाद फरमा। या अल्लाह रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन। اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اس ختم بخاری کی برکت سے جتنے امت مسلمہ کے افراد بیمار ہیں ان کو شفا کامل عاجل عطا فرما جو ناحق جیلوں میں بند ہیں ان کو رہائی نصیب فرما جو مقروض ہیں ان کو قرض سے خلاصی نصیب فرما جو بے روزگار ہیں ان کو حلال روزگار نصیب فرما جو ہمارے معاون حضرات ہیں یا اللہ ان کے کاروبار میں ان کی عمروں میں یا اللہ برکت نصیب فرما یا اللہ ان کو بھی تمام شرور سے حفاظت فرما یا اللہ ان کی اولادوں کو نیک صالح بنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین